अपार्ट लो अपार्ट। विजन लो। स्टॉर्म। ओ भाई। हम्म। जिंदा मुझे लगा था जाएगा पब्लिक के अंदर मत कर। कंदना भैया आवाज चलो आ रही है। ये होगा यार। उसी में आ गया फिर क्या कुछ गन मत मिल रहा। 3 मिनट मिल गया गन मिल गया। नहीं मिल गया। इधर वो अच्छा था। नीचे और जैकपॉट लग गया सारे लाइन कर इसको। हाँ आ जाइए वो बोरिस भाई हेलो। हेलो। बंदा कहाँ है? यहाँ बंदा है हमारे पास। अरे बॉट को बंदा बंदा। अरे लौड़ा हम यहाँ कहाँ उतर गए हैं? तुमने फॉलो नहीं किया था। अरे वो आवाज ही नहीं आ रहा था बहुत देर से, तो रीस्टार्ट करने चले गए। फॉलो करके चले जाते। इतना भी क्या जल्दी था। अरे मेरे को लगा हो जाएगा तो तुरंत हो जाएगा, तो हुआ ही नहीं स्टार्ट। इसका एरर है यहाँ पे चाहिए तो। I got गाँव में डाल लो supplies. इसका, इतना दूर से हम कहाँ से लेंगे? तो तुम तो थोड़ी ना कह रहे हैं। हाँ तो तुम हम तुमको थोड़ी ना बोल रहे हैं, मतलब तुम थोड़ी ना दे लोगे गड़िया में। यहाँ है। क्या और क्या पौन ले भी सकता है ये का। सुनो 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 तुमने I बोला got supplies. मेरे लिए नहीं बोले फिर किसके लिए बोल रहे हो? अब पवन भाई आया के लिए। अरे हमारे अरे पास एक पवन भाई बॉट के है। लिए बोल रहे हो। पवन भाई आपके लिए बोल रहे हैं। देख लो अपने। पवन भाई ये आपके लिए बोल रहे हैं देख लो। आपकी पर्सनैलिटी आपकी पर्सनैलिटी करना चाहते इस हैं। तरह जोन में हमें तो जोन के बाहर है। ये देखिए क्या वर्ष भाई। पूजी चाहिए। पूरी पूरी नहीं चाहिए। आओ गाड़ी उठाते हैं चला जाए सामने विवाद हमको दिखेंगे। हेलो। ओ वाह। कहाँ जा रहे हो हेलो हेलो कर रहे हो। अरे वो इंटरनेट लौड़ा बीटी कर रहा। हम बोल रहे हैं तुम पवन भाई के लिए बोल रहे थे क्या? Marked a vehicle. फिर नहीं तुम्हारे लिए बोले थे काय। अभी तुम मना कर रहे थे। तुम्हारे हाँ मना कर दिए, हम समझ रहे हैं तुम्हारा छोटा सा छेद है, इस कारण वो बड़ा हो जाएगा। तो तुम्हारा बड़ा है। है फोन भाई। यूजिया ठीक रहेगा जिसकी आगे का। अरे अरे गोली नहीं, पूरा गन का बात कर रहे हैं। गोलियां तो डीपिया वाला भी ले ली। और तुम पवन भाई को दे दो। सामने गाड़ी पे हम कोई Watch गाड़ी out! Watch out! गाड़ी ऊपर ऊपर गाड़ी आ रहे हैं यहाँ से गाड़ी फास्ट एंड गई है। फ्यूरियस। कार उड़ की जाए वो बग्गी उग्गी। ये रहा गाड़ी। Marked a location. वो सड़ी के समुंदर किनारे कोई कार। अरे ये साले वोटिंग भाग रहा था। पवन नॉकड आउट एक्स आर्मी 8101।
पवन भाई नॉक कर रहे हैं, रिस्किया फिनिश कर रहा है। अरे किल सरवा को लो कर दिया, बचाइए उसको। यमराजवा को पिल दिए। कितने पे भाई, कितने जाएंगे अभी देखते रहो। भाई पवन भाई सब किल चुरा रहे हैं मेरे। ओ अबे फर्स्ट एड चाहिए, फर्स्ट एड। देख रहे भाई हो फर्स्ट हम भाई। ये फर्स्ट एड गिरा ये। एक बंदा वो चिंकी में फाइट हो रही है। आ रहा है, आओ बे गाड़ी। वो भी पता है मेरे को कहाँ, वो तरफ है। एक बंदा स्कोर है गाड़ी। Marked a location. दिखा दिखा गाड़ी वाला क्या ये गाड़ी है, ये तो गाड़ी लेने जा रहा है। आ ही गए। नॉक हुआ है वो। अरे मुलवा को मार दिया। अरे इसके यहाँ फैसली की लड़ाई करने में आते हैं आप इनों के पास। Let's go. आ रहे हैं, पोचिंकी में घुसना है। Okay. आइए जल्दी आइए, बहुत बंदे हैं। चलिए गाड़ी चलेगी, गाड़ी चलेगी कौन भाई। हमारा गाड़ी गाड़ी यार लीजिए पहले हम तो लीड कर रखते हैं। ये स्टैंडर्ड गिरा रहा है। चलिए गाड़ी है, चलिए पोचिंकी से। आ जाओ Let's पोचिंकी, go. आ जाओ। गाड़ी फंस गई है, गाड़ी। कोचिंग के बंदे है इसकी, देख के घुसना भसड़ी। थुल मत जा, आ जाओ। कौन जा रहा है। मैं जवाब दूंगा। हाँ ठंडा लगाया है, गाड़ी ठंडा लगाया है। बहुत से साइड से चली, साइड से साइड से चली। तुमने दे दिया, मार दिया था। Enemies ahead. Okay. तो मुझे से बोले इतना नॉक होगा तो मुझे से बोलेगा बंदा का। चलिए गाड़ी उठो।
Wait. Wait. गाड़ी चला अच्छा काटता रहा। चलिए हो ये स्किनवा किसको मिली है? अच्छा चर्चा तरफ भी थे बंदे, दो तीन। छोड़िए डायरेक्ट अपार्टमेंट लगाइए, अब मर गए होंगे तभी नहीं अरे वो अभी मैं फाइट ड्रॉप लेते। हो रहा था, फिर वहीं ड्रॉप हो रहा था। पहले भी ड्रॉप हो गया था। अपार्टमेंट वाला देखिए ना पहले, छोड़िए उसे। अरे तनी तेजी लगा हुआ, जोर लगा हुआ। नीचे गाड़िया कहीं नहीं उठाया बोला, ऑरेंज वाला पड़ रहा है उसको, पड़ रहा है। डाला बुश डाला ना हुई खत्म, मार दे। Okay. अरे वो ऑफलाइन था, बॉटवा उसको मार रहा होगा, हम समझ रहे हैं। कंपनी, हाँ वही मार वही देगा। तो वही तो कभी अरे आए वहां बग्गी आ जाओ। वही कुछ हुआ मेरा होगा। गढ़वा में घुस गया गड़िया। ये रहा बग्गी। वो स्टॉर्म Wait. ड्राइवर वो तो घटिया है। ऊपर वाला नहीं है, ऊपर वाला देखा जाए। ड्राइवर ही घटिया है। भाई हम तो गाड़ में उसको पकड़ के Watch तो out. गाड़ में दिखा का? बंदे और ये गोली चला दी। सामने बंदे आओ बैठो यार। मैं फायर सामने कहाँ? अपार्ट के आ गए हैं, थोड़ा सा फायर का सुनाई दिया मुझे। बेटा हाँ, थोड़ा ध्यान से, मुझे लगा बंदा है पक्का। चलते रहो आगे से। रुको यहीं से देख लो ना सब। अच्छा कहाँ है यहाँ खड़ा खड़ा? कौन है का? बंदा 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 हाँ हाँ। ध्यान से हो भी सकता है कभी। लूटेड तो है यहाँ पे। Marked a location. यहाँ पे है। गाड़ी लूट के निकले हैं सर। Marked a location. कहाँ पे मार रहे हो? Let's go. Watch out.
चलो चलो वहां पे दो बंदे पुश करो। दो Watch बंदे out! दो। Watch दो out! बंदे, दो बंदे बग्गी से। रुकिए रुकिए। हाँ हाँ दे दिया। आओ आओ। हाँ कूदना, कूद क्या कूद क्या। अरे यार, लो है उसको मार देना। है कहाँ पे? चल, पकड़ना। अबे रिवाइव पकड़। हाँ, खाली हम। Watch out! गड़िया उठाओ गड़िया उठाओ। हील लगा रहे। फिर वो कंपन सेटल नहीं की। उनको भी कंपन। 3x उठा लो। है डीपी भी हो। मैं लेता हूँ। कौन ले लिया मेरा कर? अरे बहुत पढ़ाई एक बार क्यों करना है बस। अरे बहुत पढ़ा यार यहाँ पे। Watch out! अरे जो लास्ट वाला जो अंदर है ना पेटी कोने में उसमें। बस भाई। Watch out! अरे यहाँ पे गाड़ी भी उठा लो ना। बस भाई हेलो। गाड़ी भी सारी करके चलती है। अरे यार तुम कहाँ ले जा रहे हो? अबे कहाँ है गाड़ी? तुम ही तो बोल रहे हो गाड़ी है। कहाँ ड्राइव कहाँ निकलना है कहाँ? अरे ड्राइव कर दो यार। तो पैंट साला से डब्बा उब्बा किसका गिरा हुआ है थोड़ा। कहाँ पे? Watch out! टंकी में। तो वो लगा वाइट है। है। अबे लौड़े वाइट है। मार की दी। पूरा कष्ट दिखेंगे। कहाँ पे भोसड़ी के जसवंत? कहाँ? आपके बारात में आया हूँ। अरे अभी एक क्यों मारे हैं? उधर ही आगे है, वो ये पीछे से आ रहा था। पट पट कर रहा था। अरे बिल्की उल्की में भोसड़ी के सुनने से मार रहे हैं। ऑल डेड। ऑल डेड हो No! गए। होल्डर। अरे होल्डर। ऑल डेड है। लास्ट वाला बंदवा। हाँ यही तुम्हारा लास्ट वाला। ये हमसे पंगा ले रहा है। कहानी उठाओ कहानी। तो मसाले से मार लेते पर थोड़ा मोमेंट गड़बड़ा गया। मार कहाँ से लेते? स्टॉर्म का एक एम चल रहा था। चलिए 3 बंदा बचा है, गाड़ी जाएगा। ए भाई बाइक से हम क्या ही गिरा एक को तो। बड़े फॉर्म में जा रहे थे भाई। धूम 3 की शूटिंग चल रही थी। हाँ
का धूम 3 बना दिया। गड़िया उठा लो बगिया। Attack the mark. The mark. Marked a Marked the location. location. गाइस भाई गाइस भाई गाइस भाई बुढ़ा डेविल कहाँ भाई भागा तेरा, रुका। डेविल भाई के नहीं खेल रहे आजकल। हाँ है। डेविल भाई तो खेलते रहते हैं। Watch out. वाह नहीं खेल रहे वो आजकल, कम खेल होते हैं। सबसे ऊंची ईंट पे लगाओ, बुर्ज खलीफा पे देख लो। बैठ ना, अबे बैठो। पूरा सामने Watch बुर्ज out. खलीफा। गाड़ी गई वहां पे। पहले रुक, पर रोक लो। लूटेड लूटेड लूटेड। रुक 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 रुक, गन उठाने दे। चल चला। अरे यार Watch out. इसके वंसड़ी पिलवा दिया मखो। रेलवे कोई ना रहा। इधर से नहीं आया था, नहीं करो। Watch क्या out. मार के दिनेश Watch out. एक बंदा पीछे भी है, एक बंदा पीछे भी है। वाला फिनिश हो गया। और बंदा कहाँ है यार? एक बंदा जो है ना इधर ही है, आसपास ही है अपने, इस घरों में Watch होगा। out. और एक बंदा उधर साइड। Watch out. Watch out. ऑल डेड। एक हंटर भाई कहाँ है बंदा वो? गन साउंड इधर से नहीं आया था। Enemies ahead. He's ahead. Marked a location. Location. मेरे को मारिए टॉप। पैन से मारे खा भोसड़ी वाले। रुको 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 बे, अबे Marked a location.